क्या आपको पता है सोते समय खराटे क्यों आते हैं? खराटे आने के कारण सांस के रास्ते में अवरोध का होना है। जब हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाता है और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाता है और हमें सोते समय अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। इस ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हमें सोते समय अधिक ऑक्सीजन लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन रास्ते में अवरोध होने के कारण हमें सांस लेने में परेशानी होती है और हमें खराटे आने लगते हैं। इस बीमारी को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया भी कहा जाता है। यह बीमारी मोटापा होने के कारण या हमारी नाक और मुंह में सूजन होने के कारण होती है, इसीलिए हमें खराटे आते हैं। ऐसा ही फैक्ट्स रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।